अपने नाम की रिंगटोन बनाने के लिए क्रोम ब्राउज़र को ओपन करें। यहाँ पर सर्च करें FDMR, जगह छोड़ कर लिखना ICU। अब इसे सर्च करना है। फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक करना है। यहाँ पर अपना नाम लिखना है। मैंने अपना नाम लिख दिया। अब मैं सर्च करता हूँ। ये मेरे नाम की रिंगटोन आ गई है। मैं यहाँ पहले नंबर पर क्लिक करता हूँ। मैं इसे सुनता हूँ पहले। Hello भाई, please pick up the phone. इस प्रकार से आप भी रिंगटोन बना सकते हैं। Hello. और डाउनलोड करने के लिए रिंगटोन बताओ या डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करें और डाउनलोड करें। इस पर ओके करें। डाउनलोड कंप्लीट। ओके, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।